डर है इसमें भी है। इतना भी सुधार तुम घूस खा के रखे हैं आप भी खाली पैसा कमाइएगा तो विश्वास नहीं रखना सर। आपने बढ़ती जाता है क्या? हो गया इसको उधर बोला खड़ो देखो खड़ो ये हाथ उठाइए देखो इधर हाथ उठाइए ऐसे उठाने में भी दर्द हो रहा था ना अभी कैसे दर्द है और ये उठने में कितना आराम लग रहा है पूरा आराम लग रहा है बस के बोलिए कैमरा वाला बस अभी तो पूरा कुछ देखिए ठीक है एक्सरसाइज का है और घर पे एक्सरसाइज करते रहिए ठीक है और आपका एक दो दवा दे वो दवा 10